मतलब कुछ दिनों में सूनली ही विल ज्वाइन हर ड्यूटीज़। तो थैंक यू वेरी मच थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच। और ज़ोरदार तालियों के साथ आज के हमारे मुख्य अतिथि महोदय का आप सभी स्वागत करें। माननीय मुख्य अतिथि महोदय हमारे बीच आ चुके हैं, हम उनका स्वागत करते हैं। अमर उजाला की तरफ से हमारे जितने भी सहयोगी हैं उनकी तरफ से हम आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करते हैं। और अभी बात हो रही थी कि किस तरह से पैंडेमिक पीरियड में हमने कुछ सीखा, कुछ जाना और ख़ुद को और भी ज़्यादा बेहतर बनाकर दुनिया के सामने प्रस्तुत किया। और अब अनुभवों का जो आदान प्रदान था वो निश्चित रूप से एक एनलाइटनिंग था, मोमेंट था हम सब के लिए। हम सब के लिए एक प्रेरणा स्रोत रहा। जितने भी डॉक्टर्स ने, जितने प्रोफेशनल्स ने हमारे साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए। और अब चूँकि हमारे मुख्य अतिथि महोदय हमारे साथ हैं, तो अब ज़ोरदार तालियों के साथ एक बार जितने भी गेस्ट हैं आप सबसे मैं गुजारिश करूँगा कि आप हमारे मुख्य अतिथि महोदय का स्वागत करें। और अब जैसा कि हमारी भारतीय संस्कृति का एक बहुत एस्टैब्लिश्ड रिचुअल है कि अग्नि के बिना हम कोई भी कार्य शुरू नहीं करते हैं, क्योंकि अग्नि सबसे पवित्र, सबसे शुभ मानी जाती है। तो हम आज के हमारे मुख्य अतिथि महोदय को मंच पर बुलाना चाहेंगे कि वो दीप प्रज्वलन कर इस कार्यक्रम के औपचारिक शुरुआत की घोषणा करें। और साथ में मैं श्री राजीव सिंह जी को बुलाना चाहूँगा, एग्जीक्यूटिव एडिटर अमर उजाला। और साथ में मंच पर हमारे साथ श्री राहुल काकरिया जी हैं, एवीपी एंड यूनिट हेड अमर उजाला लखनऊ। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। और कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए अब मैं आमंत्रित करता हूं एग्जीक्यूटिव एडिटर अमर उजाला श्री राजीव सिंह जी को कि वो आज के हमारे मुख्य अतिथि महोदय का स्वागत पुष्पगुच्छ प्रदान करें। श्री राजीव सिंह जी, मुख्य अतिथि महोदय से मैं चूँकि सर अभी रास्ते में हैं, तो इसलिए मैं अपने एवीपी जोनल हेड श्री भूपेंद्र दुबे से आग्रह करूंगा कि वो पुष्पगुच्छ देकर आज के हमारे मुख्य अतिथि महोदय का स्वागत करें। श्री भूपेंद्र दुबे जी, आप लोग तालियों की गड़गड़ाहट से इस क्षण को और भी ज़्यादा स्मरणीय बनाएं हम सब के लिए, क्योंकि आपका जो उत्साहवर्धन होता है वो तालियों के माध्यम से हमें मिलता है। और बहुत बहुत धन्यवाद सर। और अब इस इवेंट के बारे में, इस आयोजन के विषय में मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ करूंगा, इसलिए क्योंकि ये जो इवेंट है, ये जो आयोजन है, ये बड़ा भावनात्मक आयोजन है। क्योंकि अभी हम इंटरेक्शंस हो रहे थे। भावनात्मक इसलिए क्योंकि इस आयोजन का जो बैकग्राउंड है वो एक ऐसे समय से जुड़ा हुआ है जो हर कोई याद नहीं करना चाहता, लेकिन जिस तरह वो अनिश्चितता भरा माहौल था, फिर
हम उस अनिश्चितता को तोड़कर, सारे बादलों को हटाकर जिस तरह से हमने जीवन को जीत लिया, वो सब इसी तरह हमारे लिए रिमार्केबल रहेगा। और वो क्षण हमारे लिए, हर क्षण हमारे लिए मेमोरेबल रहेगा जब हमने ज़िंदगी की जंग को जीता और आज एक बेहतर जीवन, एक बेहतर भविष्य की आशा में यहाँ खड़े हैं। आ गए? अच्छा। और इस संक्षिप्त कार्यक्रम परिचय के बाद मैं आमंत्रित करूंगा एवीपी जोनल हेड अमर उजाला श्री भूपेंद्र दुबे को कि वो मंच पर आएं और हमारे मुख्य अतिथि महोदय का स्वागत करें। श्री भूपेंद्र दुबे जी, आप लोग तालियों के साथ अपनी सहमति व्यक्त करें प्लीज। आज के इस आयोजन में पधारे माननीय उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा साहब और इस अवसर पर उपस्थित सभी माननीय अतिथियों का मैं अमर उजाला परिवार की ओर से हार्दिक स्वागत करता हूं। इस कार्यक्रम का जो उद्देश्य है वो बताने के पहले मैं बताना चाह रहा था कि जैसे कि हम सब लोगों के लिए पिछले 2 वर्ष बड़े चुनौतीपूर्ण रहे हैं और इस चुनौतीपूर्ण समय में सरकार के साथ साथ विभिन्न क्षेत्रों के लोगों ने अपना एक विशेष योगदान दिया है, चाहे वो चिकित्सा से जुड़े लोग हों, चाहे शिक्षा से जुड़े लोग हों। तो पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी अमर उजाला ऐसे अवध के योद्धाओं का सम्मान करने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन करने जा रहा है। इस जैसा कि आप सब जानते हैं कि अमर उजाला फाउंडेशन के तहत लगातार समाज सेवाओं से जुड़े कार्यक्रमों को करता रहा है। कोविड के दौरान चाहे ज़रूरत की वस्तुओं का वितरण की बात हो, चाहे ब्लड डोनेशन की बात हो, चाहे हेल्थ कैंप की बात हो, सभी तरह के कार्यक्रमों में अमर उजाला की टीम ने, अमर उजाला फाउंडेशन ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया है। चूँकि ये 2 वर्ष हमारे लिए बड़े चुनौतीपूर्ण रहे हैं और इस आज के कार्यक्रम का उद्देश्य ये था कि जिन लोगों ने इस दौरान अपना विशेष योगदान दिया है उन्हें इस मंच से सम्मानित किया जाए। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद। और स्वागत के पश्चात, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं ये बताना चाहूँगा कि ये जो स्वागत है और ये समारोह है और ये जो पूरा का पूरा आयोजन है, इसके पीछे 4 मुख्य कंसेप्ट हैं। पहला है बचाना, सेव करना। हम उनको फेलिसिटेट कर रहे हैं, उनका रिकॉग्निशन दे रहे हैं, उनको हम धन्यवाद ज्ञापित कर रहे हैं, उनके लिए अपना ग्रैटिट्यूड प्रेजेंट कर रहे हैं जिन्होंने हमें बचाया। और वो कोई और नहीं बल्कि धरती के भगवान हमारे डॉक्टर्स हैं। जोरदार तालियां डॉक्टर्स के लिए। और दूसरा, जिन्होंने हमें बनाया, क्योंकि कोई चीज़ बच जाती है तो उसके लिए बनना भी बहुत ज़रूरी होता है। और जिन्होंने बनाया, एक व्यक्ति को वास्तव में व्यक्ति बनाने का जो कार्य करती है वो अच्छी एजुकेशन करती है। क्योंकि कहते हैं कि मनुष्य भी एक एनिमल है ना, अपने मूल रूप में वो एक मूल स्वरूप में एक एनिमल ही है वो। लेकिन हमारी शिक्षा दीक्षा, हमारा बेहतर माहौल, बेहतर संस्कार हमें वास्तविकता में व्यक्ति बनाते हैं। तो जिन्होंने बनाया उनका भी आज हम यहाँ सम्मान करेंगे, वो है हमारे एजुकेशनल प्रोफेशनल्स। तालियों के साथ उनका भी आप स्वागत करें। बचाने और बनाने की बात हुई, अब हमें बसाने की भी बात करनी पड़ेगी, इसलिए क्योंकि बहुत दुख के साथ ये कहना पड़ेगा कि बहुत सारे घर ऐसे थे जो उजड़ भी गए। उन्हें बसाने का काम एलडीको ने किया। एलडीको के लिए जोरदार तालियां। और साथ में अगर बस जाए, बन जाए और बच जाए तो फिर चलना ज़रूरी होता है, क्योंकि जीवन चलने का नाम है ना। तो चलाने का जो काम किया, सड़कों पर दौड़ाने का और अपने गंतव्य तक सही टाइम पर जो पहुंचाने का काम किया, वो है Hyundai मोटर्स। जोरदार तालियां Hyundai मोटर्स के लिए। आज के हमारे वो प्रतिभागी हैं, सहयोगी हैं। और आप सभी का सम्मान हमारे जहन में इस कदर है कि अब उस एक्सप्रेस करने के लिए तो हमारे पास शब्द नहीं है, लेकिन एक्सप्रेशन के लिए हम अलग अलग माध्यम चुनेंगे। लेकिन उससे पहले
आज जिन विभूति के कारण, जिन विभूति के उपस्थिति, जिन विभूति का आभामंडल हमें जाज्वल्यमान बना रहा है, हमें ऊर्जा दे रहा है, वो कोई और नहीं, आज के मुख्य अतिथि महोदय श्री दिनेश शर्मा जी हैं। जोरदार तालियों के साथ आप उनका अभिनंदन करें और मैं आपको मंच पर बुलाना चाहूँगा सर कि आप आएँ और आशीर्वचन के रूप में 2 शब्द कहें। श्री दिनेश शर्मा जी, डिप्टी सीएम यूपी गवर्नमेंट। थैंक यू। अमर उजाला परिवार के सम्मानित एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर श्री आनंद दुबे जी, श्री काकरिया जी, श्री राजीव जी और उपस्थित सभी महानुभाव, हम लोग एक विशेष अवसर पर यहाँ पर आए हैं और मुझे जानकर बेहद प्रसन्नता है कि जो कोरोना वॉरियर्स हैं उनको सम्मानित करने का अवसर हमें मिलेगा। वो दौर मैंने देखा है, एहसास किया है और उस भयावह स्थिति का